वेलकम टू द किलबिल पांडे शो। फ्रेंड्स, जैसे कि आप जानते हैं कि हम रजनीकांत जी के नए मूवी अनाथे से सीन्स पे रिएक्शन दे रहे हैं। अब तक हमने दो सीन्स पे रिएक्शन दिया, एक इंट्रो था रजनीकांत जी का एंड फिर उसी में एक कुछ कॉमेडी सीन भी था, पुलिस स्टेशन वाला, बहुत अच्छा था वो प्रकाश राज जी के साथ। एंड फिर उसके बाद सेकेंड सीन जो दिया था हमने, वो इंटरवल सीन था, वो भी बहुत मजा आया था देखने में। वो बार फाइट सीन था एंड जो जैसे वो पिक्चराइज किया हुआ था, मतलब स्टंट्स जैसे कोरियोग्राफ था एंड फिर जो बैकग्राउंड म्यूजिक था वो सब बहुत अच्छा लगा था मुझे। तो फ्रेंड्स, अब नेक्स्ट वीडियो में आते हैं। ये भी मैंने सुना है कि अच्छा है, लेट्स सी क्या है, क्योंकि मुझे कुछ आइडिया नहीं अभी आगे क्या होने वाला है। तो आइए फ्रेंड्स, ये नेक्स्ट सीन देखते हैं और फिर अपना रिएक्शन देते हैं। आइए फ्रेंड्स, बताते हैं। ये अभिमन्यु उनका नाम है शायद। புரிஞ்சுக்கவே மாட்டாங்க, எத்தனை தடவை சொல்றது பப்ளிக்ல இந்த மாதிரி பண்ணாதீங்கன்னு நம்ம ஆளுங்களுக்கு. ஐயா, அங்க அடிபட்டு தொங்குறதே நம்ம ஆளுங்கதான். அப்படியே அதுவே இந்த மூணு பேரு மருந்து அதே விஷயத்தான் நீயும் மருந்துட்ட, அதை உனக்கு ஞாபகப்படுத்ததா நான் இங்க வந்திருக்கேன். அவங்க என்ன மருந்தாங்கன்னு கேளு. அந்த மூணு பேரு 10,000 பேரு வந்தாங்க, அதுதான் வரலாறு நமக்கு சொல்லிச்சு. ஆனா வரலாறு நமக்கு இன்னொன்னு சொல்ல மறந்துடுச்சு. ஹிட்லரும் செத்தா, முசலோனியும் செத்தா, இடியா மீனும் செத்தா. மரணம் எல்லாருக்கும் உண்டு, உனக்கும் உண்டு. இனிமே ஒவ்வொரு நிமிஷமும் அதை உனக்கு ஞாபகப்படுத்துவேன். அதுக்கப்புறம் உன்கிட்ட இருந்து எனக்கு என்ன வேணும்னு கேட்ப. என்ன இருக்கு உன்கிட்ட இருக்கு இவ்வளவு தைரியம்டா? எப்பவுமே என்ன இருக்குங்கிறது மட்டும் தகுதி ஆகாது, என்ன இல்லைங்கிறது கூட தகுதி ஆகும். எங்க அப்பரான சாமி சத்தியம், எனக்கு உன் மேல ஒரு சொட்டு பயம் கூட இல்லடா. பார்க்கலாம்டா, பார்க்கலாம்டா. எங்க ஒரு மதுரை வீர சாமிக்கு உன்னை நேர்ந்து விட்டுட்டேன். இன்னைக்கு ஆரம்பிக்குது திருவிழா. கல்கத்தாவுக்கு காப்பு கட்டின கொடி கம்பம் ஏற்றியாச்சு. 8 மணி நேரத்துல குடமுழுக்கு பண்ணி மஞ்சள் தண்ணி கழிச்சு சொக்கப்பட கொளுத்தி குத்து நடத்தி உனக்கு மசாலா கொள்ள செய்யறேன். போன்ல பேசுற பாரு, யார ஒழிஞ்சிருந்து போட்டு அப்பவே நேர்ல வந்துட்டேன். உள்ள விட மாட்டேன் சொல்லி போட்டு ஒரு போர போட்டேன். எட்டி பாரு வாசலே நிக்கிற வயிற்று சாமி சாமியா. ஓஹோ பாப்
ट्रेलर में लाइन से शब्द ट्रक उड़ा, उसके सामने उसके सारा ट्रक उड़ा रहे हैं। वाह, फिर से वो शैडो दिखा रहा हुआ, तो बहुत अच्छे सिंबलाइज कर रहा है सिचुएशन को। ஒரே நாள் டைம் தரும் அந்த அண்ணாத்தைய கொண்டு மனோஜ் பாலேகர் அவருக்கு 500 கோடி பொதுவா அண்ணன் தானே, ஒரு வேலை இது உங்க அண்ணன் உத்தவ் பாரிக்கரோட வேலையா இருக்கும். யாராவது என் முன்னாடி அண்ணன் உத்தவ் பாரிக்கர் பேரை சொன்னீங்க, உங்களுக்கு கொண்டு கொள்ளி கட்டியா நீங்க கொடுத்துருக்கிற பணத்தை வச்சே உங்க படத்தை எழுச்சிடும். और पे दिखा रहे हैं उसे, यहाँ पे फूल लगा हुआ पूरा, हेयर स्टाइल है, बाप रे जलपति बाबू किसी को मारे, फोन वाले हाथ से खा भी रहे हैं ऊपर एक्टिंग में। सरसत पोना ना नाम दा पोगनो नम कैयले दा पन्नो, उईरे इड़करदनाल उईरे कुड़करदनाल ओड़म ओड़म वरसनम सित्तम आनंद अग्रव उंग तंबी मनोज पोलेकरोड आलुगळ अडिच्चा உங்க தம்பி கூட மோதுறான் காத்து காத்து மார பூரா ப்ரூட்டல் வந்து கீர்த்தி சுரேஷ் மீனாட்சி கையெழுத்து போட மாட்டேங்கிறோம். मान जाए मतलब नहीं मान रही है, उसको मनाने के लिए कुछ बोल रहा है। சத்தியமா சொல்ற நியாயமும் தைரியமும் ஒரு பொம்பளை பிள்ளைக்கு இருந்துச்சு,
அந்த சாவி இறங்கி வந்து அவளுக்கு தொடையா நிற்கும். துணிஞ்சது துணிஞ்ச உங்களுக்கு தோல்வியே கிடையாது. போடு கையெழுத்து போடு. நன்றி. तो लगा वही पे कही है उसके भाई. खुश हो गया सच में. मस्त सीन था फ्रेंड्स. मतलब स्टार्टिंग में दिखाया कि वो विलेन जो है शायद उनके वजह से ही उनकी बहन का ये ऐसा हाल हो गया है, ऐसा कुछ है स्टोरी में.
मतलब वो उनको रास्ते पे ले आते हैं कुछ एक करके, तो वो बदला लेने के लिए स्टार्ट किया है वो, एंड उनके कोई आदमी लोग को मार के डाल दिए थे। उसके बाद उनको मतलब पता करने की कोशिश करते हैं कि वो है कौन जिस जो मतलब मेरे आदमी को मारा है, तो खुद ही फोन करके उनको बोलते हैं कुछ कुछ डायलॉग वायलॉग चलता है, वो भी मस्त लग रहा था। रजनीकांत जी का एक्टिंग जो कचाक कचाक होता रहता है, उनका हाथ के साथ जो म्यूजिक मजा आता देखने में। एंड फिर उसके बाद उसको जो बोलते हैं कि तू सामने आके कर जो कर रहा है, छुप के क्या कर रहा है, हाँ तो मैं यही खड़ा हूँ बोल के उसके बाद वो जो सीन था बहुत अच्छा था, वो सीन उसका उनका पूरा ही उड़ा देते हैं, मतलब वो ऊपर से खड़े होकर देख रहे हैं एंड उनका बर्बाद हो रहा है सब कुछ, बहुत अच्छा था वो सीन। एंड फिर उसके बाद फिर इमोशनल सीन था जिसमें वो नयनतारा को भेजते हैं शायद कि उसके तरफ से केस रीओपन करके लड़े, पहले मना करती है तो यही कुछ कुछ बोलते हैं एंड वो नयनतारा जी वही रिपीट करते हैं तो मान जाती है, तो अच्छा लगा मुझे उस। फिर उसके पता चलता है कि प्रेग्नेंट है तो और खुश हो जाते हैं, फिर वो अच्छा सीन लगा फ्रेंड्स, बहुत मज़ा आया, सबका एक्टिंग बहुत अच्छा है। मतलब नयनतारा जी को पहली बार देख रहे हैं हम इस मूवी में, बहुत अच्छी सुंदर दिख रही है एंड बहुत अच्छा एक्टिंग है उनका, लेडी सुपरस्टार है वो कैसे ना हो। एंड फिर उसके बाद कीर्ति सुरेश जो है वो भी बहुत अच्छी एक्ट्रेस है, अच्छा इमोशनल की रोल। एंड फिर रजनीकांत जी का तो कोई मैच ही नहीं है सच में, मतलब इमोशनल हो, फाइट हो या कुछ डायलॉग बाजी हो, उनको मैच करना मुश्किल है, वो सबसे ऊपर ही है वो, तो बहुत मज़ा आया मुझे देखने में फ्रेंड्स। तो ठीक है फ्रेंड्स, आप बताइएगा आपको ये सीन कैसा लगा एंड हमारा रिएक्शन कैसा लगा। अब फिर अगले वीडियो में मिलते हैं इसके बाद, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।